तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं इस वीडियो को आप कैसे एडिट करेंगे। तो इस वीडियो को भी हम वीएन ऐप में एडिट करने वाले हैं, जो कि आपको इजीली प्ले स्टोर पर मिलता है। अगर आपके पास नहीं है तो सबसे पहले इंस्टॉल कर लीजिएगा। देन जब आप ओपन करते हैं तो इस तरह का इंटरफेस आपको मिलता है वीएन का। इस वीडियो को बनाने के लिए आपको 5 फ़ोटोज़ की ज़रूरत है एंड फ़ोटो इंपोर्ट करने के लिए आपको यहाँ पर प्लस पे क्लिक करना है एंड न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करके अपनी फ़ोन लाइब्रेरी से अपने अकॉर्डिंग आप अपनी 5 फ़ोटोज़ सेलेक्ट कर लीजिएगा। ओके, तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं इस तरह से आपको 5 फ़ोटोज़ लेनी है। यहाँ एंड में आपको वीएन का डिफ़ॉल्ट क्लिप मिलता है, इसको आपको सेलेक्ट करके डिलीट कर लेना है क्योंकि ये हमारी वीडियो में ऐड हो जाता है। अब दोस्तों हमें यहाँ रेशियो सेलेक्ट करनी है ताकि हमारा जो फ़ोटो की क्वालिटी है वो अच्छी आए। तो इसके लिए आपको यहाँ ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है एंड 9:16 की रेशियो आपको सेलेक्ट करनी है। अब हम यहाँ पर म्यूज़िक ऐड करेंगे क्योंकि म्यूज़िक के अकॉर्डिंग ही हमें अपने फ़ोटोज़ की ट्रिमिंग करनी है। तो म्यूज़िक के लिए आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। आपको टेलीग्राम पर जाकर म्यूज़िक जो भी रील आपने देखा होगा वो आपको मिलेगा। आपको उस रील को वहाँ से सेव कर लेना है। जब रील वीडियो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा देन यहाँ से हम वीडियो से ऑडियो को एक्सट्रैक्ट करेंगे। ऑडियो एक्सट्रैक्ट करने के लिए आपको यहाँ प्लस पे क्लिक करना है एंड म्यूज़िक पे क्लिक करना है। देन प्लस पे क्लिक करेंगे एंड आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो का। आपको एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो करना है। ओके, अब वो वीडियो सेलेक्ट कर लें जो आपने टेलीग्राम से डाउनलोड किया होगा एंड यहाँ से आपको ओके कर लेना है। देन दोस्तों आपको यहाँ चूज के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ से आप डन कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं ट्रिमिंग पहले कर लेती हूँ म्यूज़िक के अकॉर्डिंग। देन आपको बस ड्यूरेशंस बता दूँगी कि आपको ड्यूरेशन क्या क्या रखनी है अपनी फ़ोटोज़ की। ओके, सो चलिए दोस्तों मैं ट्रिमिंग कर लेती हूँ फटाफट से। तो दोस्तों इस तरह से आपको ट्रिमिंग करनी है। ट्रिमिंग करना बहुत आसान होता है। आपको फ़ोटो के ऊपर इस तरह से क्लिक करना होता है एंड इस तरह से डिक्रीज इंक्रीज आपको करना है एंड ड्यूरेशंस आप रखेंगे सेम ड्यूरेशन आपकी आएगी 5 फ़ोटोज़ की। आपको नोट करने की भी ज़रूरत नहीं है, बहुत आसान है, आप याद कर लेंगे। आपको रखनी है 1.50 सेकेंड। हर फ़ोटो की ड्यूरेशन आप यही रखेंगे, आपका वीडियो परफेक्ट बनेगा। अब आपको क्या करना है, आपका जो फर्स्ट फ़ोटो है उसको आपको डुप्लीकेट करना है। तो इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे एंड यहाँ आपको डुप्लीकेट का ऑप्शन मिलेगा, इसको डुप्लीकेट कर लें एंड इनकी ड्यूरेशन आपको कम कर लेनी है। यानी कि पहले 1.50 थी, अब हम रखेंगे 80 सेकेंड इस तरह से। ओके, एंड सेकेंड जो फ़ोटो है उसकी भी आपको 80 करनी है, 0.80 इस तरह से कर लें। अब हम क्या करेंगे, ये जो जॉइंट्स हैं यहाँ फर्स्ट जॉइंट के ऊपर आपको क्लिक करना है। इफेक्ट्स अप्लाई करेंगे नॉर्मल में ब्लैक वाला। तो फर्स्ट है ब्लैक वाला, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ से आपको अप्लाई टू ऑल कर लेना है। ओके, अप्लाई टू ऑल करेंगे तो हर फोटो में ये अप्लाई हो जाएगा, आपको बार बार करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, अब जो वीडियो है रेडी हो चुका है, कुछ नहीं करना, बस यहाँ पे म्यूज़िक सिंक करना होता है एंड ब्लैक वाला इफेक्ट्स हमें अप्लाई करना है एंड ड्यूरेशन हमें रखनी है 1.50 हर फोटो की एंड फर्स्टली 2 फ़ोटो आपको मैंने बता दिया 0.80 सेकेंड। ओके, एंड यहाँ से आपको अब एक्सपोर्ट कर लेना है, यानी कि अपनी फ़ोन गैलरी में आप सेव कर लें। यहाँ से आप डन कर लीजिएगा, वीडियो आपका एक्सपोर्ट हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ से आपको सेव टू एल्बम के ऊपर क्लिक करना है एंड वीडियो आपका सेव हो गया। सो कैसा लगा दोस्तों आपको ये वीडियो? थोड़ी सी भी हेल्प अगर इस वीडियो से मिली है, आप इस वीडियो को देखने के बाद अपना वीडियो परफेक्टली बना लेते हैं, तो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा एंड अगर आप चाहते हैं इसी तरह की ट्रेंडिंग रील से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें मेरे चैनल से, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ।
तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।